लेना छोड़ा। लेना छोड़ा। करंगली बंदूक केली आहे. छोड़। पुन्हा ढिला सोडा. श्वास घ्या. सोडा. श्वास घ्या. सोडा. एका कुशी शिरस तोडणार. श्वास घ्या. सोडा. शरीर ताणणं. श्वास लो. छोड़ दो. चलो रिलैक्स छोड़ दो, पर आप कुछ मत करो. लो. छोड़ेंगे. श्वास लो. छोड़ दो. लेंथ तो ऑलमोस्ट आ गई है अभी, लेकिन थोड़ा सा दर्द कुछ है ना. खींचना है बस. फोल्ड करेंगे. फिर से पकड़ना है. पंजा ढीला छोड़ना है. लूज लूज. फिर से ढीला छोड़ देंगे. लूज छोड़ेंगे. बस. श्वास. बस बस. ऊपर छोड़ दो. ऊपर छोड़ दो. फिर से. फिर से. हाँ मैडम, आपका नाम? मनीषा अनिल करपे. आप कहाँ से हो? झारखंड पुणे. पूना से है. और आपको क्या क्या तकलीफ था? नस दबी थी और साइटिका का प्रॉब्लम. ओके. पैर में मूंगी भी आती थी? हाँ. ओके. और जो झंझनाहट चीटियाँ लगती थी, हैवीनेस लगता था, अब वो बाकी रहा है? लगता है बाकी? नहीं लगता है. कमर में जो दर्द था और कमर से पूरे पैर में जो साइटिका का तकलीफ होता था, पहले में और अब में, उसमें टोटल ओवरऑल कितना परसेंट फर्क पड़ा है आपको? मेरे को 80%. 80%. आज का कितवा सेशन हमने किया? तीसरा. अच्छा, हमने जो ट्रीटमेंट किया इसमें आप समाधानी है? खुश लग रहे हैं? खुशी लग रही है आपको? हाँ. ठीक है ठीक है ठीक है. हमारा रेफरेंस या हमारा पता आपको कहाँ से चला था? मेरा
मौसी का लड़का आपको किसी ने बताया, आपके कोई पेशेंट ने बताया? हाँ हमारे पास उसने ट्रीटमेंट ली है। ट्रीटमेंट ली। ओके, तो उनको भी फर्क पड़ा है? हाँ ओके, उनका क्या प्रॉब्लम था? वही नस दबी थी। ओके, हाँ उनका तकलीफ अब सही है पूरा? सही है, नीचे बैठता है तो कहीं भी जा सकता है, आ ओके, सकता है, कुछ भी कर पहले वो नहीं कर सकते थे? नहीं। अच्छा, आप वो सब काम कर सकते थे जैसे नीचे बैठना, झुक के काम करना, हैवी काम करना, चलना फिरना, ये आपको होता था? नहीं ना, तकलीफ होती थी। तक दर्द आता था? हाँ। आप कर नहीं पाते थे? नहीं। थोड़ी देर खड़ेने में झंझनाहट आ जाती हाँ, थी, फिर चलने में नीचे तकलीफ शुरू होती थी? नीचे बैठ जाओ क्या ऐसे। हाँ, हैवीनेस आता था, पूरे पैर से खींचते थे। हाँ। अभी वो आती है? नहीं। ओके, ठीक है, थैंक यू।